मैंने बोला ना बाहर बारिश हो रही है तो ऐसे मुंह आगे करके ऊपर देख रही है, मतलब समझ गई कि बारिश। किधर बारिश हो रही है? हाँ, अब पापा कैसे आएंगे ऑफिस से बारिश में? अब पापा ऑफिस से कैसे आएंगे बारिश में? तो मजा आ रहा है बैठने से। हाँ, कैसे आएंगे पापा? हाँ, आ गई तेज मासी। हाँ, बहुत ज्यादा तो नहीं आई। बोल रही थी कल वहाँ पूरा दिन क्या हुआ? हाँ, बारिश आ गई, बारिश के मजे लो। देख मासी बैठी है। जाओ बारिश के मजे लो। ये देख मैं बैठी हूँ। वहाँ जाओ, वो देखो मासी बैठी हैं। जाओ मासी को देखे आओ, ये जीजी देखे आओ मासी को। तीरथ खाएगी। बस एक बार में ही मना। थैंक यू।